होम्योपैथिक मेडिसिन फॉर कफ एंड कोल्ड। जैसे कि आपको पता है कि मौसम चेंज हो रहा है, इस मौसम में लोगों के गले खराब हो रहे हैं, खांसी हो रही है, बलगम के साथ खांसी हो रही है। तो ऐसी सिचुएशन में कौन सी होम्योपैथिक मेडिसिन आपके घर पर होनी चाहिए जो इफेक्टिवली विदाउट एनी साइड इफेक्ट आपके इस इन्फेक्शन को ठीक कर सकती हैं। तो नंबर 1 फेरम फोर 6 एक्स बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। अगर आपको 24 घंटे के अंदर अंदर कोई किसी भी तरह का इन्फेक्शन हुआ है तो आप फेरम फोर 6 एक्स को सुबह दोपहर शाम 5 कतरे 1 चम्मच पानी में इस्तेमाल करें। और इसी के साथ अगर आपको सर्दी की वजह से ऐसा हुआ है तो एकोनाइट 30 आपकी हेल्प कर सकती है। और अगर आपका चेहरा लाल हो रहा है बुखार की वजह से इसके साथ तो फिर बेलाडोना 30 भी आपके काम आ सकती है। इसके अलावा लोगों की आंखें खराब होती हैं, यानी कि आंखों में रेडनेस आ जाती है, गला खराब होता है, सोर थ्रोट होता है, निगलने में मसला होता है, तो भी बेलाडोना काफी इफेक्टिव है। और अगर आप अपना केस हमसे कंसल्ट करना चाहते हैं तो दिए गए नंबर पर आप राब्ता कर सकते हैं।